क्या आप कभी किसी खाड़ी मीन्स जिसको इंग्लिश में बे कहते हैं BAY ऐसे एरिया में कभी गए हैं? अगर आप प्रकृति को पसंद करते हैं, प्रकृति में रहना चाहते हैं, नेचर लवर हैं एंड अपने साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करते हैं या शांति और सुकून में कुछ वक्त गुजारना चाहते हैं, तो आई बिलीव आपको बे एरिया और खाड़ी ज़रूर एक्सप्लोर करना चाहिए। इसी के लिए मैं आपके साथ कुछ क्लिप्स शेयर करना चाहती हूँ ताकि आपको उसके बारे में कुछ पता लगे और कभी अगर मौका मिले तो ज़रूर जाएं।